नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका मेरे YouTube चैनल द टेक्निक में। पिछले वीडियो में आपने देखा WISP मोड में कॉन्फ़िगर कैसे होता है। आज के वीडियो में मैं बताऊंगा, अगर आपके पास D-Link का DIR 615 मॉडल यानी ये वाला राउटर अगर है आपके पास, तो आप इसे WISP मोड में कॉन्फ़िगर कैसे करेंगे। WISP आपको मैंने पिछले वीडियो में इस मोड पे कॉन्फ़िगर करके बताया था LB-Link के राउटर पे। तो अब इस राउटर को मैं आज कॉन्फ़िगर करके आपको बताता हूँ। स्टेप बाय स्टेप देखते रहना दोस्तों, बने रहना इस वीडियो के अंत तक ताकि आपको पूरी जानकारी हो सके। तो चलते हैं अपने मोबाइल फ़ोन स्क्रीन पे। सबसे पहले मैं आ गया हूँ कस्टमर के घर पे, क्योंकि कस्टमर के प्राइमरी राउटर से ही इसे कनेक्ट करना है। तो देख सकते हैं मैंने यहाँ एडेप्टर से पावर दे दिया है और किसी भी प्रकार की ईथरनेट केबल इसमें कनेक्टेड नहीं है, क्योंकि हम इसे अभी यहाँ बिना वायर के वायरलेस कनेक्ट करके इंटरनेट चलाने वाले हैं दोस्तों। तो सबसे पहले हम यहाँ वाईफाई सिग्नल को कनेक्ट करेंगे। DIR 615 ये रहा दोस्तों इसका सिग्नल, डिफ़ॉल्ट सिग्नल नेम होता है ये। कनेक्ट करेंगे, कनेक्ट हो चुका है दोस्तों। गूगल क्रोम ओपन करेंगे। राउटर की IP डालेंगे 192.168.0.1। कुछ इस तरह से पेज ओपन होगा। स्टार्ट पे क्लिक करेंगे, यहाँ लैंग्वेज सेलेक्ट करना है, यस करेंगे। कंटिन्यू पे क्लिक करेंगे। सेलेक्ट कनेक्शन मेथड क्लिक करेंगे। यहाँ वाईफाई ऑप्शन सेलेक्ट करेंगे। ये देख सकते हैं वर्क मोड है WISP रिपीटर, तो इसी को सेलेक्ट करेंगे, WISP रिपीटर को ही। नेक्स्ट करेंगे। अब यहाँ देख सकते हैं दोस्तों वायरलेस नेटवर्क सबसे नीचे आ रहा है, क्लिक करेंगे यहाँ। इसके साथ ही आसपास के जितने भी वाईफाई सिग्नल होंगे वो सर्च करेगा। तो हमें हर हर महादेव कनेक्ट करना है, क्योंकि प्राइमरी राउटर यही है, इसी राउटर से हमें इस राउटर को कनेक्ट करना है। तो हम यहाँ हर हर महादेव सेलेक्ट करेंगे। देख सकते हैं दोस्तों पासवर्ड डालने का ऑप्शन आ रहा है, तो यहाँ हम वो पासवर्ड डालेंगे जो प्राइमरी राउटर की पासवर्ड है। प्राइमरी राउटर का जो पासवर्ड है उसे हम यहाँ डालेंगे। यहाँ नेक्स्ट पे क्लिक करेंगे। क्लिक करने के साथ दोस्तों सेलेक्ट द कनेक्शन टाइप का ऑप्शन आ रहा है। डायनेमिक IPv4 सेलेक्ट करेंगे सबसे ऊपर जो है। अब यहाँ नेक्स्ट पे क्लिक करेंगे। देख सकते हैं दोस्तों यहाँ हर हर महादेव 2.4 जो हमारा सिग्नल था उसके साथ एक्सटेंड आ चुका है। अब ये पासवर्ड का ऑप्शन यहाँ आ रहा है दोस्तों, जो लॉगिन पासवर्ड है। अगर हम चाहें तो यहाँ डाल सकते हैं admin@123 डाल रहे हैं। जैसे हम राउटर का पेज जब भी लॉगिन करेंगे तो ये पासवर्ड हमें डालना पड़ेगा। नेक्स्ट पे क्लिक करेंगे। अब यहाँ चेक कर लेंगे दोस्तों, ये देखिए अभी हमारा ये जो राउटर है ये हर हर महादेव 2.4
EXT एक्सटेंशन के नाम से आएगा। अप्लाई करेंगे। अप्लाई करने के साथ देख सकते हो दोस्तों ये सेव हो रहा है, ये सेटिंग। इसके साथ ही राउटर एक बार रिबूट होगा। रिबूट होने के साथ ही आपका इंटरनेट काम करना शुरू कर देगा। अभी मैं यहाँ चेक करा रहा हूँ, आपको दिखा रहा हूँ। देख सकते हैं दोस्तों यहाँ एक तो हमारे प्राइमरी राउटर की सिग्नल भी आ रही है, और दूसरा जो अभी हम यहाँ इसे कनेक्ट करेंगे। कनेक्ट हो रहा है दोस्तों। कनेक्ट हो चुका है। अब YouTube खोलेंगे और कुछ प्ले करके देखते हैं। देख सकते हैं दोस्तों इंटरनेट पूरी तरह से वर्क कर रहा है। तो यही प्रोसेस है दोस्तों इस राउटर को WISP मोड में कॉन्फ़िगर करने का। बहुत ही आसान है। और आप यहाँ भी देख सकते हैं इस राउटर में किसी प्रकार का ईथरनेट केबल नहीं लगा हुआ है, फिर भी वर्क कर रहा है।